तो आज हमारे साथ है अनंत जी। अनंत जी, आपको क्या तकलीफ है? और आपने इसके पीछे मेडिसिन वगैरह कुछ लिया है? 1 वीक लिया था। 1 वीक आपने लिया बट आराम नहीं हो रहा है आपको। तो आज हम इनका कायरोप्रैक्टिक थेरेपी करेंगे एंड कपिंग थेरेपी भी करेंगे एंड वीडियो के लास्ट में आपको रिजल्ट भी पता चलेगा, ठीक है? सो स्टे ट्यून। ओके, पर एकदम प्रॉपर। Breathe out. Okay. आप कैसा लग रहा है? बेटर फील हो रहा है? ढीली हो गई? हाँ, ऐसा लग रहा था, अकड़ रहा था ना। अच्छा, पहले उठने ही नहीं हो रहा था। अभी हो रहा है? हाँ, ये नॉर्मल उठ गया ना अभी। अच्छा, इतने दिन से नहीं हो रहा था? तकलीफ थी? ये तो काफी डायरेक्ट उठ गई। ये ना ऐसा लगता था इधर लॉक हुआ। ये पोर्शन में ना? हाँ, अभी फ्री हुआ ना थोड़ा? हाँ, अब ये 2 3 2 3 इनफ। एक राउंड मारिए और मुझे बताइए अभी आपको कैसा फील हो रहा है? पेन तो काफी कम हो। ये सीधा ऐसे खड़े ही नहीं होने हो रहा था, मतलब घर पे ना ऐसे चल रहा था। अच्छा, इधर ये सीधा होता था ना तो हड्डी लगती थी। सीधा चलने को रहा है। हाँ, घर में था ना तो मैं ऐसे चल रहा था, तो सीधा नहीं होता। अच्छा। खुला खुला रहता है। तो आया था तभी देखा था मैं, थोड़ा थोड़ा सा ऐसा चल रहा होगा, ऐसा ऐसा। अच्छा, अभी देखा नहीं, नोटिस किया। राइट राइट, नहीं देखा बट क्या है, जो लोग देखते हैं उनको पता चलना चाहिए कि एग्जैक्ट हुआ क्या है, तो आप बेहतर बता सकते हैं, इसलिए मैं डायरेक्टली आपसे ही पूछ रहा था। मैं काफी कैमरा। काफी आराम फील किया। तो खड़ा होने ही नहीं हो रहा था, स्ट्रेट होने ही नहीं हो रहा था। स्ट्रेट होता पेट पीठ पूरा दुख रहा है। और अभी नहीं दुख रहा है आपको? अभी एकदम नॉर्मली उठ नहीं रहा है। हाँ, जो आपने बताया अभी बेड पर। मेरे को है ना उठने में ऐसे 2 मिनट लगते थे ऐसे स्टार्ट। अच्छा, अभी आराम। अभी आराम है एंड अभी हमारा कपिंग थेरेपी भी बाकी है, तो उसके बाद रिजल्ट देखिए और बेहतर होगा। तो टेंशन हो रही, बात करने नहीं हो रही थी मेरे। बैठे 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 पेन हो रहा था। अब पेन में क्या बात करोगे? मेरे सब यही बोले, बात नहीं करे तो बात कैसे करेंगे? पेन होता है तो क्या बात करोगे? हाँ, वो तो है।